નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેબ ડિજિટલ એજ્યુકેશનમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ સાત વિષય હિન્દી નો પાઠ ચાર નો સ્વાધ્યાય સોલ્યુશનની ચર્ચા કરીશું જો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરજો જેથી આવી તમામ માહિતી મળતી રહે પ્રશ્ન એક પ્રશ્નો કે ઉત્તર લેખીએ પેલું ડોક્ટર કલામને ઇસ ઇમેલ સે હમે ક્યાં શીખ દી હૈ उत्तर आवश्यक डॉक्टर कमाल कहते हैं कि सरकार चुनने के लिए मतदान करके निश्चिन्त न हो जाए हम ऐसा न सोचे अब हमारी सारी जिम्मेदारिया चुना हुई मानव सरकार उठाएगी हमारे सारे काम सरकार करेगी हमें रद्दी कागज भी कुड़ेदान में भी पूरा डालने की तकलीफ नहीं उठानी सामाजिक समस्याओं के बारे में भी हम अपना स्वार्थ ही देखते हैं। बाहर से दहेज का विरोध कर चुपके से दहेज के लेने के बहुत ही गलत बात है इस प्रकार इस ईमेल से डॉक्टर कलाम ने हमें एक सच्चे नागरिक के रूप में अपनी जिम्मेदारी निभाने की सीख दी गई है प्रश्न दूसरे दे। देशों में और हमारे देश में हम जो व्यवहार करते हैं उसमें क्या अंतर है जवाब आवश्यक दूसरे देशों में जाकर हम उनकी व्यवस्था का आदर करते हैं और उसका पालन करते हैं, जबकि अपने देश में हम यहाँ की व्यवस्था की अनदेखी करते हैं। दूसरे देशों में हम उसके व्यवस्था संबंधी नियमों का पालन करते हैं गाड़ी उन देशों के नियमों से अनुसार चलाते हैं, उन देशों में बेईमानी करने की हिम्मत नहीं करते પરંતુ આપણે દેશ મેડિયો આગળ વધારતા પહેલા આપણી એપ્લિકેશન ની માહિતી લઈ લઈએ પ્લે સ્ટોર જઈને વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન ની તમે ડાઉનલોડ કરી શકો છો ત્યારબાદ તમે તેમાં તમારો મોબાઈલ નંબર ડાયલ કર્યા બાદ સેન્ડ ઓટીપી આવશે તે સેન્ડ ઓટીપી કર્યા બાદ પેજ ખુલશે તેમાં એક્ઝામ પેપરમાં તમને એકમ કસોટીના દરેક પેપરો જોવા મળશે ત્યારબાદ આના પર ક્લિક કરતા ધોરણો જોવા મળશે તમે તમારા ધોરણ પર ક્લિક કર્યા બાદ તમારા વિષય જોવા મળશે અને કોઈ પણ વિષય પર ક્લિક કર્યા બાદ તેના પાઠો જોવા મળશે અને કોઈ પણ પાઠ પર ક્લિક કર્યા બાદ પાઠની સમજૂતી સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન સ્વાધ્યમ પોથી સોલ્યુશન અભ્યાસ સોલ્યુશન અને ગાલા સ્વાધ્યાય પોથીના સોલ્યુશનો જોવા મળશે ચાલો વિડીયોને આગળ વધારતા ત્રીજો દૂસરે દેશો લોકો સ્વચ્છતા કે પ્રતિ કેસે જાગૃત છે જવાબ આવશે દૂસરે દેશોમાં લોક સ્વચ્છતા કો બહુ મહત્વ દેતે હે વે સડકો પર થૂકતે નહીં હે कागज के टुकड़े यहाँ वहाँ न फेंक कर कूड़ेदान में डालते हैं। सिगरेट के टुकड़े सड़क पर नहीं फेंकते कुत्तों के मालिक अपने कुत्ते को सड़क गंदी नहीं करने देते। समुद्र तटों पर लोग वाले नारियल इधर उधर नहीं डालते वे अपने रेलवे स्टेशनों को साफ सुथरा रखते हैं। इस प्रकार दूसरे देशों के अपनी स्वच्छता के प्रति बहुत जागरूक हैं। प्रश्न चार अपने देश की व्यवस्था को हम कैसे सुधार सकते हैं? जवाब अवश्य अपने देश की व्यवस्था को सुधारना है तो हमें स्वयं उसकी जिम्मेदारी लेनी चाहिए अपनी जिम्मेदारी हमें दूसरों पर नहीं डालनी चाहिए अपने यहाँ की अव्यवस्था से हम भागे नहीं बल्कि उसे दुरुस्त करने के लिए सरकार को सहयोग दें इस तरह अपने सहात्मक योगदान से ही हम अपने देश की व्यवस्था को सुधार सकते हैं प्रश्न बे जीवन में सफाई का महत्व समझाते हुए अपने मित्र को पत्र लिखे मानव मंदिर आशापुरा रोड नड़ियाद पच्चीस नौ बेहजार तेर प्रिय मित्र कैलाश नमस्ते मैं यहाँ कुशल पूर्वक हूँ परंतु तुम्हारे यहाँ कई तरह की बीमारियां फैलने की खबर जानकर दुखी हुआ हूँ ये बीमारियाँ गंदगी से फैली है हमारे यहाँ के लोग स्वच्छता का महत्व पूरी तरह नहीं जानते वास्तव में स्वच्छता आरोग्य की माता है जहाँ साफ सफाई रहती है वही रोगों को पैदा करने वाला मक्खी मच्छर जैसे जीव जंतु नहीं आते शरीर को साफ सुथरा रखने के लिए खास खुजली जैसी त्वचा तो की बीमारियां नहीं होती सिर के बालों को साफ रखने के लिए उनमें झूल नहीं पड़ती दांतों को स्वच्छ रखने से पायरी का नहीं होता इस प्रकार साफ सफाई रखना बहुत जरूरी है कहने है की सफाई रहती है वहाँ भगवान का वास होता है पत्र लिखना घर के बड़ों को प्रणाम और छोटों को प्यार तुम्हारा मित्र अतुल शाह प्रश्न त्रन निम्नलिखित वाक्यों को काल पहचानिए। पहलू मैं क्रिकेट खेलता हूँ। जवाब આવશે वर्तमान काल बीजू मैं फल अंबा जी गया था भूतकाल त्रीजू कोई गाना गा रहा है वर्तमान काल चौथा आज ठंड ज्यादा होगी भविष्य काल पांचवा कल हम स्कूल से प्रवास जा रहे हैं। वर्तमान काल परसों कश्मीर में हिमवर्षा हुई प्रश्न चार काल परिवर्तन कीजिए पहले मैं बाजार गया मैं बाजार जाऊंगा बीजू मंदिर में पूजा होगी मंदिर में पूजा हुई तीजो शिमला में हिम वर्षा हुई जवाब शिमला में हिम वर्षा होगी चौथो मैंने पढ़ाई की मैं पढ़ाई करता हूं थैंक यू